दिखाने जा रहे हैं अल्कफ डीएक्स सिरप। देखो अल्कफ डीएक्स जो सिरप है यह एक सूखी खांसी के लिए होता है। देखो किस तरह यह काम करता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके काम करता है। जैसे अब बहती नाक हो, आंखों से पानी आ रहा हो, छींक आना, गले में इरिटेशन होना, इसमें यह राहत दिलाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट पेट खराब हो सकता है और नींद आ सकता है। यह इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। गर्भवती महिला अगर इसको लेती है तो डॉक्टर के सलाह से लें, नहीं तो गर्भवती महिला के लिए असुरक्षित हो सकता है। स्तनपान कराने वाली महिला इस सिरप को ले सकती हैं और यह शराब के साथ इसका सेवन कर रहे हैं तो सावधानी से ही करें, नहीं तो असुरक्षित हो सकता है। किडनी के लिए पूर्ण सुरक्षित है, लीवर के लिए असुरक्षित हो सकता है। एमआरपी की बात करें तो 110 रुपये तक यह मार्केट में आ जाता है। यह सूखी खांसी के लिए बहुत अच्छा सिरप होता है। एडल्ट डोज जो है ये 10 ml सुबह शाम दोपहर 3 टाइम ले सकते हैं। इसको पी के पानी 1 घंटे तक ना पिएं। अगर या गर्म पानी में, एक घूंट गर्म पानी में डाल के भी ले सकते हैं सिरप को, बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। जिसकी खांसी नहीं बंद हो रहा हो तो कमेंट में करके पूछ सकते हैं। इसके साथ क्या टैबलेट चलाना है वो मैं बता दूंगा।